आज मैं आपको 6 इंची का स्पीकर बनाना सिखाता हूँ। इसमें ये होम थिएटर स्पीकर है। हालांकि जो साइड आप देख रहे हैं सब चूहा का आ गया था, तो आपका ये स्पीकर जो है आवाज़ सही नहीं निकालेगा। इस कंडीशन में आपको ऊपर पता लगाना पड़ेगा। हालांकि इसका स्टाइगर बचा हुआ है, कॉइल भी सही बचा हुआ है और कनेक्शन वायर भी सही बचा हुआ है। पर्दा ले लिया है, हालांकि छोटे कॉइल का पर्दा है, मेरा बड़ा कॉइल। उस पर्दे को कॉइल थोड़ा सा काट लेंगे आप और ऐसे बोल रहे इस साइज का, और यहाँ से सुलेशन लगाते हुए यहाँ पर सुलेशन लगा करके इसको निकाल लेंगे। सुलेशन में आप बढ़िया क्वालिटी का सुलेशन लेंगे, ठीक है। तो इसकी हम रिपेयरिंग आपको दिखाते हैं। और ये जो है एयर के लिए बोल दिया है, एयर के लिए होगा ऐसे देखिए। तो चिपकाते हैं इसको। ये पर्दा कटिंग कर चुके हैं, देख सकते हैं इसका पार्टिकुलर। ये जो है पहले इसको रखकर देख लेंगे पूरा सही आ रहा है। देखिए टूटा है। तो दोस्तों अच्छी तरह सुलेशन लगा लेंगे चारों कैप पर और थोड़ा सा सही एयर देंगे हल्का सा, ठीक है। अब पर्दे को रखेंगे इस पर दोस्तों, थोड़ा दबा देंगे चारों तरफ से, अच्छे से कॉइल बैठ जाए। उसके बाद साइड सुलेशन लगा के चिपका देंगे, थोड़ा कुछ बाहर रख देंगे इस पर ताकि ये दबा रहे। चिपका को आपको अलग दिखाते हैं। कुछ इस तरह से चिपका लेना है दोस्तों, साइड में सुलेशन लगाते हुए चारों तरफ हल्के हल्के हाथों से दबाएंगे, इसे चला जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप सुलेशन लगाई था ऑटोमेटिक देखे थे आप। इसको अंदर से पूरी लगाएंगे यहाँ से, और यहाँ से ऐसे ऐसे दबा देंगे, ये सारा पकड़ता चला जाएगा। चिपकाने के लिए इस पर हल्का हल्का एयर मारना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एयर मारने पे इसमें लस्सी आती है, और जब लस्सी आता है तभी जो है अच्छा से चिपकता है। तो ये दोस्तों ये तो तैयार हो गया। अब इसके लिए अब दोस्तों करना यह है कि ये जो कॉइल है यहाँ पर इसको हल्का हल्का सुलेशन लगा दिया जाए चारों तरफ। और सावधानी यह है कि कोई भी सुलेशन टपक के अंदर ना जाए, कॉइल जाम हो जाएगा। तो ये सावधानी दोस्तों रखना है। और देखिए जंपिंग अभी सब सही कर रहा है। और एक चीज़ और है दोस्तों, सबसे बड़ी बात कि कभी भी स्पीकर आप चिपका रहे हैं तो उसको कम से कम 12 घंटे के लिए छोड़ दें, क्योंकि 12 घंटे के बाद ही वो अच्छी पकड़ बनाएगा और उससे बच पाएगा। अगर उससे पहले आप बजाते हैं तो स्पीकर ख़राब हो जाता है। क्योंकि ठंडे का मौसम में हम लोग रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और बना भी रहे हैं, तो ठंडे के मौसम में जल्दी सुलेशन चिपका रही है, इसलिए इसको 12 से आपको 24 घंटा भी छोड़ना पड़ सकता है। और गर्मी के दिन में ये 12 घंटे में सेट हो जाता है। और एकदम जल्दी बनाने के लिए एक आता है स्पेशल सुलेशन जिसका नाम है स्पीड फास्ट। उसका आप यूज करेंगे तो वो जो है आपको 1 घंटे में ही बजा सकते हैं उसको। स्पीड फास्ट उसका नाम है, या और भी नाम से आ रहा है, तो उस सुलेशन का इस्तेमाल अगर करेंगे, या एंड्राइड के नाम से आता है, तो वो जो है स्पीड काम करता है, तो उसको जल्दी बजा सकते हैं। हालांकि हम इस पर नॉर्मल सुलेशन लगाए हैं, तो ये पीडीलाइट कंपनी का है हैवी बोर्ड, अच्छा काम करता है, इससे हम चिपका रहे हैं। और लगा के आप ठीक करा के दिखाते हैं। तो इसको कैप को भी चिपका दिया गया है। अब इसकी टेस्टिंग हम थोड़ा आपको दिखा देते हैं। हालांकि हम बहुत ज़्यादा इसकी टेस्टिंग नहीं करें क्योंकि चिपका हुआ नहीं है, थोड़ा सा टेस्टिंग आप हम दिखा देते हैं उसका। तो दोस्तों इसकी टेस्टिंग देख लीजिए आप, ठीक है। ये हम बैटरी से कर रहे हैं दोस्तों। और अगले वीडियो की भी नमस्कार। आप ये हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें, जरूर करें। और ये रहा स्पीकर रिपेयरिंग दोस्तों। अगले वीडियो में आपको हम नया स्पीकर अच्छा दिखाएंगे। धन्यवाद।